अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल हैं आप सबके। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। आज हम बना रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी सा प्याज का अचार। आई स्वेयर मैंने इतना टेस्टी अचार अपनी लाइफ में कभी नहीं खाया। अगर आप भी ये बहुत ही टेस्टी बहुत ही डिलीशियस सा अचार खाना चाहते हैं तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर कीजिएगा। आपको भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इस अचार को पराठे या दाल चावल या किसी भी और सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं। वैसे दाल और चावल के साथ तो इसका कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत ही लाजवाब है। ये जो रेसिपी है ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली है और बहुत ही टेस्टी लगती है। इसमें मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ की हैं वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो चलिए चलते हैं जाके रेसिपी देखते हैं। तो इस रेसिपी के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उनमें सबसे पहले तो है प्याज, क्योंकि हम प्याज का अचार बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने अब ये प्याज ले लिए हैं मीडियम साइज़ के 3 से 4 प्याज हैं यहाँ पे मेरे पास और 4 ही यहाँ पे मैंने हरी मिर्चें ले ली हैं। अच्छा, प्याज को हम सबसे पहले क्या करेंगे, कटिंग कर लेंगे। अच्छा, इसके हमने ना तो बहुत ज़्यादा थिन स्लाइसेस रखने हैं और ना ही बहुत ज़्यादा थिक होने चाहिए। और आपने ये करना है सबसे पहले कि प्याज को छील कर उसके ऊपर से छिलके उसके उतार कर उसको आपने धो लेना है, ताकि आपको जब कटिंग करने के बाद इनको धोना ना पड़े। तो प्याज हमारे सारे कटिंग हो चुके हैं। उसके बाद जो मिर्च है उसकी डंडी हम ऊपर से उतार देंगे, इसको रिमूव कर देंगे और जो मिर्च है उसको भी हम थिन से स्लाइसेस में कटिंग कर लेंगे। यानी कि ये थोड़ी सी मोटी वाली मिर्च है तो हम इसको 3 से 4 स्लाइसेस में कटिंग कर लेंगे। जिस तरह से मैंने आपको दिखाया, हाफ़ कटिंग करने के बाद उसके अंदर से फिर उसको हाफ़ कर लेंगे। तो मिर्च जो है वो भी हमारी कटिंग हो गई है, इसको भी हमने प्याज के अंदर शामिल कर दिया है। अब प्याज को हम इस तरह से हाथों की मदद से खोल लेंगे, यानी कि प्याज़ों को अलग-अलग कर लेंगे। तो ये देखें प्याज जो है वो अलग-अलग हो गए हैं। प्याज और हरी मिर्चों को हमने इकट्ठा एक बाउल में डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स जो हैं अपने बाकी तमाम जो मसाला जात हैं यानी कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास रेड चिली है यानी कि सुर्ख मिर्च का पाउडर है 2 टेबलस्पून। नमक है यहाँ पे मेरे पास 1 टेबलस्पून। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास हल्दी है हाफ़ टी स्पून। हाफ़ टी स्पून ही यहाँ पे मैंने कुटी मिर्च ली है, चाट मसाला लिया है हाफ़ टी स्पून। हाफ़ टी स्पून ही यहाँ पे मेरे पास कलौंजी है और उसके बाद 3 यहाँ पे मैंने लौंग लिए हैं। अच्छा, ये तमाम चीज़ें मैंने यहाँ पे ऊपर मेंशन भी कर दी हैं। और उसके बाद यहाँ पे हमारे पास 1 टेबलस्पून हमने सौंफ लेनी है और इसको हम दरदरा सा कर लेंगे, क्रश कर लेंगे। और उसके बाद राई दाना है यहाँ पे हमारे पास, ये 2 टेबलस्पून लिया है मैंने। अच्छा, ये जो सौंफ है ये इसको हमने साफ़-सुथरा करने के बाद इस तरह से किसी भी कुंडी डंडे में इसको थोड़ा-सा क्रश कर लेंगे, बिल्कुल भी पाउडर नहीं बनाएँगे। हल्का-हल्का सा हम इसको दरदरा सा कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारी जो है सौंफ वो पिस गई है, यानी कि इसको हमने क्रश कर लिया है। उसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और उसके बाद ये तमाम इंग्रेडिएंट्स भी हमारे पास यानी कि मसाला जात भी मौजूद हैं। जो प्याज़ है हमारे पास उसके अंदर हम सबसे पहले 2 टीस्पून जो है वो सौंफ ऐड करेंगे। उसके बाद जितने भी स्पाइसेस ड्राई स्पाइसेस हमने निकाल के रखे हुए हैं वो हम ऐड कर देंगे। तो नमक हमने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर शामिल कर दिया। बाकी हल्दी शामिल कर दी, क्रश चिली यानी कि कुटी मिर्च, उसके बाद चाट मसाला, फिर ये हमारे पास कलौंजी है ये भी हमने इसके अंदर शामिल कर दी। और उसके बाद लास्ट में यहाँ पे हमारे पास सुरख मिर्च पाउडर है। यहाँ पे इसके अंदर ये हम 2 टू 3 टीस्पून जो है वो इसके अंदर शामिल करेंगे। अब लौंग और राई दाना हमारे पास जो है वो बाकी रह गया है, इसको हम बाद में इस्तेमाल करते हैं। तो इन तमाम मसाला जात को प्याज और हरी मिर्च के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इनको अच्छे से हमने मिक्स करना है ताकि तमाम स्पाइसेस अच्छे से मिक्स हो जाएँ। उसके बाद यहाँ पे हम इसके अंदर सिरका शामिल करेंगे 1/4 कप। या तो आप 1/4 कप इसके अंदर डाल लें या फिर 3 टू 4 टेबलस्पून इसके अंदर आप सिरका डाल लें और अच्छे से मिक्स कर लें। और सिरका अगर ना मौजूद हो आपके पास तो आप इसके अंदर लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसका एक तड़का सा बनाएँगे। तो तड़का बनाने के लिए हम इसके अंदर मस्टर्ड ऑयल यूज़ करेंगे यानी कि सरसों का तेल। 2 टेबलस्पून यहाँ पे मैंने इसके अंदर सरसों का तेल शामिल किया है, इसको थोड़ी-सी हीट लगेगी। इसके बाद हमारे पास जो 2 चीज़ें हमारे बच गई हैं, लौंग और राई दाना। तो यहाँ पे हमारा ऑयल जो है वो हीट अप हो गया है। ये जो हमने 3 लौंग लिए थे उनको हमने शामिल कर दिया है और उसके बाद 1 एंड हाफ़ इसके अंदर मैं डालूँगी राई दाना। इसको हमने डाल कर के थोड़ा-सा बस कड़कड़ाएँगे इसको। और ये देखें जैसे ये हल्के से इसके अंदर थोड़े से बबल से बन रहे हैं तो उसके बाद बस हम इसको उतार लेंगे स्टोव से और इसको प्याज के ऊपर डाल देंगे इस तरीके से। तो बस हमारा ये प्याज का बहुत ही मज़ेदार सा अचार जो है वो रेडी हो गया है।
अगर आप इसको ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसके अंदर जो ऑयल की मिकदार है वो ज़्यादा डाल दें और किसी एयर टाइट कंटेनर में इसको डाल कर रख दें। वैसे इसको फ्रेश बनाया जाए तो ये ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो, टिल देन अल्लाह हाफिज़।